चालाक था। वो टिकट लेने से पहले खिड़की से गर्दन बाहर करता था। उसने गर्दन बाहर की, क्या देखा, बच्चे की मूछें आ गई थी। उसने कहा तेरी मूछें आने लग गई हैं और आधा टिकट लेता है। उस बच्चे ने कहा था अगर आपके यहाँ मूछ के आधार पर टिकट मिलता है तो एक काम करो, मेरा पूरा दो, मेरी माँ का आधा दे दो। व्यक्ति को ध्यान से सुनना, मूछ के आधार पर, पूंछ के आधार पर कुछ नहीं मिलता है। व्यक्ति को जो कुछ मिलता है वो उसकी साधना और तप के आधार पर, सेवा के आधार पर मिलता है। आज इस दरबार की जो कीर्ति चारों तरफ फैल रही है, सदानी दरबार और आपकी सहजता और सरलता के कारण। चाहे कुंभ का मेला हो, मैंने देखा युधिष्ठिर महाराज को हरिद्वार में भी, और आज मैं कल रात आपको कह रहा था आज रात को भी कोशिश करना, लेकिन वो अब 12 बजे वाला चक्कर है। आज रात को भी कोशिश करना। भारत की पहचान क्या है? भारत की पहचान है, भारत की पहचान है गीता, भारत की पहचान है गंगा, भारत की पहचान है साधु संत और भारत की पहचान है गौ। गंगा के किनारे आपने एक बहुत अच्छा कार्य किया जो मैंने अभी सरकार के सामने भी रखा था। ये बात तो सदानी दरबार ने वहाँ आश्रम पे बनाया ही बनाया। एक बहुत अच्छा काम जो आपने किया, वहाँ एक ऐसा घाट बना दिया है जहाँ हजारों लोग आकर